ফের একবার বাংলাদেশের সনাতনী জোটের মুখপাত্র চিন্ময় কৃষ্ণ দাসের জামিন খারিজ করেছে চট্টগ্রাম আদালত এরপরই প্রতিবেশী দেশকে নিশানা করেছেন কেন্দ্রীয় বস্ত্রমন্ত্রী গিরিরাজ সিং সেই সাথে নিশানা করেছেন পশ্চিমবঙ্গ সরকারকে ব্যারাকপুরে একটি অনুষ্ঠানে এসে কেন্দ্রীয় বস্ত্রমন্ত্রী বলেন পশ্চিমবঙ্গ বাংলাদেশে অনুপ্রবেশকারীদের আশ্রয়স্থল হয়ে উঠেছে পশ্চিমবঙ্গের বাইরে ভারতের যে কোনো প্রান্তে যদি কোনো অনুপ্রবেশকারীরা ধরা হয়

केवल कश्मीर में ब्लास्ट नहीं होता था पूरे देश में होता था अब वो कम गया है लेकिन जो भी आतंकवादी पकड़े जाते थे वो एक खास समुदाय के 99% परसेंट होते थे मुस्लिम थे आज बांग्लादेशी घुसपैठी अब जितने पकड़े जा रहे हैं दिल्ली में सबका आधार कार्ड बना है कलकत्ता ये कलकत्ता फैक्ट्री हो गया है बांग्लादेश उत्पादन का और ये वोट बैंक और वो सबके सब वोट के, सब के समय में दिल्ली बॉम्बे सब जगह से भाग करके वोट देने आते तो ये एक वोट बैंक का फैक्ट्री बन गया है बांग्लादेश और वो उसके कस्टोडियन बन गई हैं दीदी ममता दीदी ये दुर्भाग्य है